नमामि देवी नर्मदे। दोस्तों दर्शन कर सकते हैं माता रानी के। माँ नर्मदा के दर्शन कीजिए, सारे पापों कष्टों का निवारण होगा। देख सकते हैं तिलवारा घाट जौलपुर से माँ नर्मदा के दर्शन। ये तिलवारा पुल है। तो माँ नर्मदा भूखे को भोजन और प्यासे को पानी सब देती है। तो माँ नर्मदा के दर्शन मात्र से ही बहुत ही सुख शांति प्राप्त होती है। जय हो माई की। चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग माँ नर्मदा के दर्शन करें और उनका आशीर्वाद प्राप्त करें। कमेंट बॉक्स में जरूर नमामि देवी नर्मदे लिखें।